نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللہ رب العزت کے قرب کے دو درجے ہیں، ایک کو نبوت کہتے ہیں اور ایک کو ولایت کہتے ہیں۔ نبوت وہبی درجہ ہے جبکہ ولایت قصبی ہے۔ وہبی کا معنی یہ ہے کہ کوئی بندہ اپنی عبادت، اپنی ذاتی صلاحیت کی بنیاد پہ نبی نہیں بن سکتا، یہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے انتخاب کا نتیجہ ہوتا تھا۔ وہ جن کو چاہتے تھے یہ نور عطا فرما دیتے تھے۔ ولایت قصبی ہے۔ قصبی کا معنی یہ ہے کہ ہم میں سے کوئی بھی بندہ کسی بھی زمانے میں کسی بھی مقام پر محنت کرے، اللہ تعالیٰ اس کی محنت کو ضائع نہیں کرتا، ضرور بھی ضرور ولایت کے مقام پر پہنچا دیتا ہے۔ محنت شرط ہے۔ ہم میں سے ہر بندے کو اللہ نے یہ صلاحیت عطا فرمائی ہے کہ وہ اللہ کا ولی بن سکتا ہے۔ اور یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ جب ہم نے کلمہ پڑھا تو ہمارے دلوں میں یہ تمنا، یہ حسرت پیدا ہو گئی کہ ہم اللہ کے ولی بن جائیں۔ ہر بندہ دل میں یہ چاہت رکھتا ہے۔ کوئی بندہ کتنا ہی گناہگار، کتنا ہی بدکار، بدکردار کیوں نہ ہو، اگر ہم اس سے پوچھیں کہ آپ اللہ کے ولی بننا چاہتے ہیں تو وہ ایک ٹھنڈی آہ کھینچتا ہے کہ ہاں میں بننا تو چاہتا ہوں لیکن میں کہاں بن سکتا ہوں۔ چاہت ہر بندے کی ہے کہ میں اللہ کا ولی بن جاؤں۔ کئی مرتبہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم اللہ کا ولی بننے کے لیے عزم بھی کر لیتے ہیں کہ مزید چھوڑ دیتا ہوں یہ اللہ کی نافرمانی والی زندگی، اب میں اللہ کے دوستوں میں شامل ہو جاتا ہوں، لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ پہلے قدم پہ شیطان ہمیں مایوسی میں مبتلا کر دیتا ہے کہ اس طرفِ تندور میں تیرے لیے ممکن ہی نہیں ہے کہ تو اللہ کا ولی بن جائے، تو کوشش ہی نہ کر، یہ تیرے بس کا روگ نہیں ہے۔ پہلے قدم پہ ہم ہمت ہار بیٹھتے ہیں، نیک بننے کی کوشش ہی چھوڑ دیتے ہیں۔ حالانکہ سچی بات یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ولایت کا یہ سلسلہ دور نبوت کے ساتھ خاص نہیں رکھا تھا، پھر صرف 500 سالوں کے لیے نہیں تھا، 1000 سالوں کے لیے نہیں تھا، قیامت کی صبح تک ولایت کا یہ دروازہ کھلا رہے گا۔ نبوت کا دروازہ بند، ولایت کا دروازہ آج بھی کھلا ہے۔ ہر بندہ محنت کے ذریعے اللہ کا ولی بن سکتا ہے۔ اللہ کا ولی کون ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ کا اپنے اولیاء کے ساتھ کون سا خصوصی معاملہ ہوتا ہے، یہ بات میں نے مختصر نشست میں آپ کے سامنے عرض کرنی ہے۔ آپ توجہ فرمائیں گے تو بات سمجھ میں آ جائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا الا الا، سنو سنو، ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون،
अल्लाह के औलिया पर न कोई खौफ होता है न कोई गम होता है। अल्लाह ताला का अपने औलिया के साथ, नेक बंदों के साथ जो खसूसी रियायती मामला है वो ये कि वो दुनिया में उनको टेंशन फ्री ज़िंदगी अता कर देते हैं। ज़िंदगी में न कोई खौफ होता है न कोई गम होता है। और इसके बिलमुकाबिल जो लोग अल्लाह के वली नहीं होते, अल्लाह की नाफरमानी में ज़िंदगी गुजारते हैं, उनकी ज़िंदगी में दो चीज़ें बहुत आम नज़र आती हैं, एक खौफ और एक गम। खौफ, अनजाना खौफ हर बंदे पर मुसल्लत हो चुका है, चुनांचे हर बंदा डर रहा है। दीवार के ऊपर कौवा बैठा होता है, शोर मचाता है, कहते हमारी दीवार पे कौवा बैठा हुआ था। ओ भाई कौवा बैठा हुआ था तो उड़ के चला गया, कहते कि नहीं ये कौवा क्यों बैठा हुआ था। अगर किसी की दीवार पे उल्लू बैठ जाए तो फिर तो पूरे घर के अफराद के लोगों को नींद ही ना आए, कहते दीवार पे उल्लू कहाँ से आ गया। यानी ये इंसान जब अल्लाह की नाफरमानी शुरू कर देता है, ऐसे खौफ में ऐसे डर में मुबतला हो जाता है कि कौवा कहीं उड़ रहा होता है, उसके पंजे में या उसकी चोंच में गोश्त का टुकड़ा होता है, और घर के ऊपर से उड़ते हुए वो टुकड़ा कभी गिर जाए और सेहत में गोश्त का टुकड़ा नज़र आ जाए, पूरे घर में परेशानी के एक माहौल बन जाता है कि हमारे घर में गोश्त का टुकड़ा पड़ा था। वो भाई गोश्त का टुकड़ा था, तुम गोश्त के टुकड़े से डरते हो। सुई नज़र आ जाए ना कोई कागज़ के अंदर लगी हुई हो तो कहते घर में सुई कहाँ से आ गई। अब यकीन करें, मेरे पास एक बंदा आया और कहने लगा हमारा जानवरों का बाड़ा है, तो जानवरों के बाड़े में मैं सुबह के वक़्त गया तो वहाँ एक गंदा अंडा पड़ा हुआ था। मैंने कहा जी हाँ, जब बंदे ने अल्लाह से डरना छोड़ दिया अब वो गंदे अंडे से डरता रहेगा। अल्लाह ताला भी दुनिया वालों को दिखाता है कि मुझसे नहीं डरोगे, कायनात की छोटी छोटी मखलूक से मैं तुम्हें डराया करूँगा। सुबह सवेरे का वक़्त था, एक आदमी ने मेरे घर का दरवाज़ा खटखटाया, कहने लगा हज़रत बस क्या बताऊँ, बहुत परेशानी है। मैंने कहा हुआ किया, ऐसा उस बेचारे का रंग उड़ा हुआ था, परेशान था, क्या हुआ है। कहते सुबह फजर की नमाज के लिए मैं घर से निकला, मैंने देखा हमारे घर के दरवाजे के पास बकरी की सीरी पड़ी हुई थी। और मैंने कहा बकरी की सीरी थी, कोई बम तो नहीं था तो उसको फेंक देते। कहते मुझे डर लगता है किसी ने कुछ किया ना हो, हालांकि पता बाद में चला कि वहाँ करीब किसी कुतिया ने बच्चे दिए हुए थे तो वो बेचारी कहीं से बकरी की सीरी तलाश करके लेके आई थी, और वो बेचारा डर रहा था कि हमारे घर के दरवाजे के पास बकरी की सीरी। वो बकरी की सीरी नज़र आई तो उससे डरना शुरू हो गए। कोई बाल कहीं नज़र आ गए तो कहते ये बाल कहाँ से आए हैं, बालों का गुच्छा कहाँ से आया है, उससे डर रहे हैं। ये अनजाना खौफ हर बंदे पर मुसल्लत है। तबीयत ख़राब हो गई फिर खौफ दिमाग घूमना शुरू कर देता है, किसी ने कुछ किया हुआ है, हमारे ऊपर कुछ असरात हैं। कारोबार का मसला बन गया फिर खौफ, शादी नहीं हो रही फिर खौफ, औलाद नहीं हो रही फिर डर। यानी ये बेचारों की ज़िंदगी डर और खौफ के साए में गुजर रही होती है। इसके बिलमुकाबिल जो अल्लाह वाले होते हैं, ला खौफुन अलैहिम, ला खौफुन अलैहिम, मैं कहता हूँ टेंशन फ्री ज़िंदगी कभी देखनी हो तो अल्लाह वालों की देखें। वला हुम यहज़नून, कभी गम नहीं होता, पुरसुकून ज़िंदगी होती है। मेरे भाइयों, आज आप लोग देख रहे हैं दुनिया में अच्छे खाने की कमी नहीं है, गाड़ियाँ मकानात लिबास तमाम तर नेमतें मुयस्सर हैं, अगर नहीं मिल रहा तो सुकून नहीं मिल रहा, सुकून उनका हो चुका है। हर बंदा परेशान है, लोगों को नींद नहीं आती, नींद आवर दवाइयाँ खानी पड़ती हैं, सुकून नहीं मिल रहा। और इसके बिलमुकाबिल अल्लाह वाले ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, न कोई खौफ होता है न कोई गम होता है। मेरे हजरत, मेरे पीरो मुर्शिद हजरत मौलाना हाफिज पीर ज़ुल्फ़क़ार अहमद साहब नक़्शबंदी मुजद्दिदी दामत बरकातुहुमुल आलिया ने फरमाया कि अल्लाह के एक वली के दिल में इतना सुकून होता है। तवज्जो से बात सुने, अल्लाह के एक वली के दिल में इतना सुकून होता है कि अगर उस सुकून की ज़कात निकाली जाए और शहर के परेशान हाल लोगों में तकसीम की जाए, पूरे शहर में आपको एक परेशान बंदा नज़र नहीं आएगा। ये सिर्फ उसकी ज़कात निकाली जाए, इतना सुकून अल्लाह के औलिया के दिलों में होता है। पुराने ज़माने में
बादशाह लोग होते थे, और बादशाह जब कोई बंदा नाराज होता था तो उसको इबरत का निशान बनाया करते थे। एक अल्लाह वाले से बादशाह नाराज हो गया तो बादशाह ने फौरन हुक्म जारी कर दिया कि गिरफ्तार करो। गिरफ्तार कर लिया, फिर हुक्म जारी कर दिया कि एक शेर को 3 दिन तक भूखा रखो, 3 दिन के बाद भूखे शेर के सामने इस बंदे को डाल दो, दुनिया वालों को पता चल जाए कि जो बादशाह का नाफरमान होता है तो उसका अंजाम क्या होता है। चुनांचे शेर को एक बहुत बड़े जंगले के अंदर बंद कर दिया गया, 3 दिन तक भूखा रखा गया, और शहर में आवाज़ लगाई गई कि जिसने तमाशा देखना है तो आके देख ले कि भूखा शेर किसी इंसान का क्या हशर करता है। चुनांचे शहर के लोग तमाशा देखने के लिए उमड़ आए, लोग करीब आए, देखा कि शेर तो उस जंगले के अंदर पेचोताब खा रहा था, गुस्से में था, खाना नहीं मिला हुआ था। चुनांचे फिर उस अल्लाह वाले को लाया गया, एक जगह पे जंगले का दरवाज़ा खोल दिया गया, अल्लाह वाले को अंदर धकेल दिया गया, बाहर से दरवाज़ा बंद कर दिया गया। शेर दूर से झपटता हुआ आया, लेकिन जब करीब पहुंचा, उसका दिल भी तो अल्लाह के कब्ज़े कुदरत में है, उसने अल्लाह वाले के पाँव के बोसे लेना शुरू कर दिए। बादशाह को एहसास हो गया, मैंने बड़ी गलती की है। बादशाह ने फौरन उनको बाहर निकाला, माजरत चाही, माफ़ी मांगी, और अदब और एहतराम के साथ घर को पहुंचा दिया। जब ये घर में दाखिल हुए तो बीवी इंतज़ार में थी, बीवी बीवी होती है, किसी वली की क्यों न हो। तो बीवी ने पूछा कि आप सच बताएं कि जब आपकी तरफ शेर दौड़ता हुआ आ रहा था उस वक़्त आप क्या सोच रहे थे, सच बताएं उस वक़्त आप क्या सोच रहे थे। जी हाँ, ये जो कहते हैं ना कि किसका फ़ोन आया था, कौन क्या बात कर रहा था, दरवाजे पे कौन आया था, और आप कहाँ से आ रहे हैं, और आपको इतनी देर क्यों हो गई, ये सवालात सिर्फ आज की नहीं, ये पुराने ज़माने से चले आ रहे हैं, अंदाज़ बदल गया है। चुनांचे उन्होंने पूछा कि आपके दिल में क्या था जब शेर आपकी तरफ भागता हुआ आ रहा था। तो अल्लाह वाले ने फरमाया कि सच्ची बात यह है, मैं उस वक़्त ये सोच रहा था कि ये शेर का लुआब पाक होता है या नापाक होता है। मैं तो शेर के लुआब के पाक और नापाक के बारे में गौर फिक्र कर रहा था, मुझे तो इस तरफ तवज्जो ही नहीं थी कि चंद लम्हे बाद मेरा क्या अंजाम होने वाला है। ऐसी पुरसुकून जिंदगी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने अवलिया को अता की हुई होती है। मैं दोस्तों से कहता हूँ कभी मदरसे के तलबा के साथ बैठ जाए ना थोड़ी देर के लिए, और दुनिया जहान के परेशान हाल लोग भी जब तलबा के साथ बैठ जाते हैं उन पर भी सुकून तारी हो जाता है। किसी वली की सोहबत में बैठ जाए, एक लम्हा सोहबत में बैठने से बंदे को सुकून मिल जाता है। वजह क्या है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मा मिन कौमिन इज्तमा फी बैतिन मिन बुयूतिल्लाहि तआला यक्रऊना अल-कुरआन व यतदारसूनहु। जब यतलूना किताब अल्लाह व यतदारसूनहु, जब कुछ लोग एक जगह पे जमा हो जाते हैं, कुरान पढ़ते हैं, कुरान एक दूसरे को पढ़ाते हैं, कुरान का मुज़ाकरा करते हैं, इल्ला नज़लत अलैहिमुस सकीना, मगर ये कि उनके ऊपर सकीना उतरता है। सकीना क्या चीज़ है, ये एक मखलूक है जिसकी वजह से दिलों को सुकून मिलता है, इत्मीनान मिलता है। ये उलमा तुलबा के दिल मुतमईन होते हैं, अल्लाह के अवलिया के दिल मुतमईन होते हैं। मैं दोस्तों से कहा करता हूँ, हालात कितनी ही परेशान कुन क्यों ना हों, मुश्किलात कितनी ही ज़्यादा क्यों ना हों, लेकिन दिल मुतमईन होते हैं। अगर यकीन ना आए तो ज़रा करीब के पड़ोस के मुल्क में उन हजरात का ज़रा जायज़ा ले लें कि पूरी दुनिया मुखालिफ, पूरी दुनिया उनके ख़िलाफ़, पूरी दुनिया से टक्कर लेने के बावजूद उनकी वीडियोस तो आप लोग देखते होंगे, कैसी टेंशन फ्री जिंदगी, परवाह नहीं है, इतने पुरसकून है कि शायद ही दुनिया में कोई बंदा उनसे ज़्यादा पुरसकून है। वजह क्या है, तो अल्लाह के साथ ताल्लुक जोड़ चुके हैं। जिसने अल्लाह के साथ ताल्लुक जोड़ा वो अल्लाह का दोस्त बन गया, और जब अल्लाह का दोस्त बन गया उनको ज़िंदगी में सुकून मिल जाता है। मेरे भाइयों याद रखें, आपको सुकून चाहिए, आपको खौफ से निजात चाहिए, आपको इत्मीनान वाली ज़िंदगी चाहिए, रात को मीठी नींद चाहिए, दिन को बेखौफ खतर घर से बाहर आना जाना चाहिए, तो फिर आप अल्लाह के साथ दोस्ती लगाएं।
अल्लाह के साथ दोस्ती लगाएं, तमाम मसाइल का एक ही हल है कि हम अल्लाह के साथ ताल्लुक जोड़ें। मेरे भाइयों, मैं कमज़ोर आदमी हूँ, मेरे अंदर इतनी सलाहियत भी नहीं है, इतनी ज़्यादा वफा भी नहीं है, और ख़ुद गरज भी हूँ, लेकिन इसके बावजूद अगर मेरा कोई दोस्त हो, वो परेशान हो, मैं उसकी परेशानी हल कर सकता हूँ, तो मेरी गैरत मुझे इजाज़त नहीं देती कि मैं उस दोस्त को उसी तरह परेशान छोड़ दूँ। मैं उसको परेशानी में ज़रूर मदद फराहम करूँगा, उसको परेशानी से निकालूँगा। अगर मेरी गैरत मुझे इस बात की इजाज़त नहीं देती तो अल्लाह तो सारी गैरत वालों से बड़ा गयूर है, वो अपने दोस्तों को परेशानी में क्यों छोड़े, परेशानी से निकलने का रास्ता बना देते। दुनिया वाले सोचते हैं कि इस दफ़ा जिस मुश्किल में ये फंसा हुआ है, इस दफ़ा नहीं निकल सकेगा, अब इसको पता चल जाएगा, इस दफ़ा अपने भी तमाशा देख रहे होते हैं, गैर भी खुश हो रहे होते हैं। अल्लाह ताला अपने दोस्तों के लिए ऐसे रास्ते बना देता है कि वो खुद भी हैरान होते हैं कि मेरे लिए रास्ता कैसे बन गया। पुरसुकून ज़िंदगी। हाँ, ये बात ज़रूर है कि मुश्किलात उन पर भी आती हैं, परेशानियां अल्लाह वालों पर भी आती हैं, बाहर से बड़े परेशान नज़र आते हैं, हालांकि उनके दिल पुरसकून होते हैं, दिल में सुकून होता है। हमारे हजरत जी इसकी मिसाल पेश करते हैं कि एक नौजवान फ्रूट चाट की दुकान पे जाता है और उससे कहते हैं ज़रा एक प्लेट फ्रूट चाट बना दो, इसमें ज़रा मिर्ची ज़्यादा डाल दो। और जब दुकानदार टिका के मिर्च डालता है तो ये खा रहा होता है, इसकी नाक से पानी बह रहा होता है, आंखों से पानी बह रहा होता है। अब जो बंदा देखेगा वो कहेगा बेचारा बड़ा मुसीबत में फंसा हुआ है, आंखों से पानी बह रहा है और नाक से पानी बह रहा है, लेकिन इसको इतना मज़ा आता है। आखिर में कहते हैं बड़ा मज़ा आया, एक प्लेट और दे दो। वजह क्या होती है? वो खुद अंदर से वो मज़ा महसूस कर रहा होता है। ऐसे ही अल्लाह वालों पर अगर कोई इम्तिहान आ जाए, कोई परेशानी आ जाए, बाहर वाले उसको परेशान देख रहे होते हैं, हालांकि अंदर से वो मुतमईन होता है। तूफान कर रहा था मेरे आज़म का तवाफ, तूफान कर रहा था मेरे आज़म का तवाफ, दुनिया समझ रही थी कि कश्ती बवर में है। तो मेरे भाइयों, ये पहला इनाम है अल्लाह ताला का अपने अवलिया को कि उनको पुरसकून ज़िंदगी अदा कर देता है। आपको अगर पुरसकून ज़िंदगी चाहिए तो हम अल्लाह के दोस्तों में शामिल हो जाएं। हमारे हजरत जी दामत बरकातुहुल आलिया फरमाते हैं कि सुकून बंदे के अंदर होता है, हम इसको बाहर तलाश करते हैं। सुकून अंदर होता है, हम बाहर तलाश कर रहे होते हैं। सुकून अमाल में है, हम इसको माल में तलाश कर रहे हैं। सुकून दीन में है, हम इसको दुनिया में तलाश कर रहे हैं। जहां सुकून है वहां हम तलाश नहीं करते, जहां है नहीं वहां पे हम तलाश कर रहे हैं। उम्रें गुजर जाती हैं, हम सुकून नहीं पाते। हज़रत क़ारी मोहम्मद तैयब साहब रहमतुल्लाह ने लिखा है कि एक आदमी अपने कमरे से बाहर कोई चीज़ तलाश कर रहा था। अगला आदमी आया, उसने पूछा मियाँ क्या चीज़ देख रहे हो? उसने कहा मुझसे सिक्का गिर गया है एक रुपए का, मैं वो तलाश कर रहा हूँ। अब वो दूसरा आदमी भी साथ तलाश करना शुरू हो गया, तलाश करते रहे, लेकिन कहीं सिक्का नज़र नहीं आ रहा था। आखिर उस आदमी ने कहा कि भाई आपसे यहाँ नहीं गिरा होगा, किसी और जगह पर गिरा होगा, आप वैसे यहाँ पर तलाश कर रहे हैं। उसने कहा कि गिरा तो मेरे से कमरे में है, कमरे में गिर गया है, तो भाई यहां क्यों तलाश करते हो? कहने लगा कमरे में अंधेरा है, इसलिए मैं रोशनी में तलाश कर रहा हूं। हजरत कारी साहब फरमाते हैं कि बिल्कुल यही मिसाल हम पर फिट आती है कि सुकून अंदर है, लेकिन अंदर चूंकि अंधेरा है, हम जान के देख नहीं सकते, बाहर की रोशनी में तलाश करते हैं, बाहर सुकून है ही नहीं, इसलिए उम्र गुजर जाती है, हम सुकून तक रसाई हासिल नहीं कर सकते। तो पहला इनाम के अला इन औलिया अल्लाह है, ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, न इन पर कोई खौफ होगा न कोई गम होगा। और आगे न कोई खौफ होता है न कोई गम होता है। आगे फरमाया अल्लज़ीन आमनू व कानू यत्तकून, अल्लाह के औलिया कौन होते हैं? जो ईमान लाते हैं और तकवा इख्तियार करते हैं। आखिर में फरमाया लहुमुल बुशरा फिल हयाती दुनिया, उनको दुनिया की ज़िंदगी में बशारतें मिलती हैं,
बशारतें मिलती हैं। बशारत से क्या मुराद है? हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, हम कोई अच्छा काम कर लेते हैं तो लोग हमारी तारीफ़ करते हैं, लोग हमसे मोहब्बत करते हैं। तिल का आजिल बुशरा मोमिन, ये वही बुशरा है जिसका तज़किरा अल्लाह ने क़ुरान में फरमाया है कि दुनिया वालों के दिलों में अल्लाह ताला उनकी मोहब्बत डाल लेता है, दुनिया वाले उनसे मोहब्बत करते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला जब किसी बंदे से मोहब्बत करता है, बुखारी शरीफ की रिवायत है, इन्नल्लाह इदा अहब्बा अब्दन दआ जबराइल, अल्लाह ताला जब किसी बंदे से मोहब्बत करता है तो जिब्राइल को बुलाता है, व यकूल, जिब्राइल को फरमाते हैं, इन्नी उहिब्बु फलानन फअहिब्बहु, मैं फलां बंदे से मोहब्बत करता हूँ तो आप भी उससे मोहब्बत करें। फयुहिब्बुहु जिब्राइल, जिब्राइल उससे मोहब्बत शुरू कर देता है। फिर जिब्राइल आसमान के फरिश्तों में ऐलान करता है कि अल्लाह ताला फलां बंदे से मोहब्बत करता है, मैं भी फलां बंदे से मोहब्बत करता हूँ, वो आसमान के फरिश्तों तुम भी फलां बंदे से मोहब्बत करो। फिर सारे फरिश्ते उससे मोहब्बत करते हैं, फिर वो फरिश्ते ज़मीन पर उतरते हैं, फिर ज़मीन पर ऐलान करते हैं, ज़मीन पे ऐलान करते हैं कि वो लोगों फलां बंदे से अल्लाह मोहब्बत करता है, जिब्राइल मोहब्बत करता है, सारे फरिश्ते मोहब्बत करते हैं, तुम भी फलां बंदे से मोहब्बत करो। फरिश्तों का ये ऐलान ऐसा होता है कि लोगों के कान नहीं सुन रहे होते, लोगों का दिल सुन रहा होता है। फिर हुजूर ने फरमाया थुम्मा यूज़ाउ लहू लहुल कबूल फिल अर्ध, फिर उस बंदे के लिए रूई ज़मीन पर कबूलियत रख दी जाती है, रूए ज़मीन पर कबूलियत रख दी जाती है। चुनांची दुनिया की मखलूक उससे मोहब्बत करती है, इंसान तो मोहब्बत करते ही हैं, हैवान भी उससे मोहब्बत करते हैं, फरिश्ते भी उससे मोहब्बत करते हैं, जिन्नात भी उससे मोहब्बत करते हैं। अल्लाह ने उस बंदे के लिए रूए ज़मीन पर कबूलियत रखी होती है, ये अल्लाह ताला का औलिया के लिए दूसरा बड़ा इनाम है। हज़रत मिर्ज़ा मज़हर जाने जाना रहमतुल्लाह अलैह हमारे सिलसिले के बहुत बड़े बुज़ुर्ग गुजरे हैं, उनके एक मुरीद थे, खलीफा भी थे, काजी सनाउल्लाह पानीपति रहमतुल्लाह अलैह। काजी सनाउल्लाह पानीपति रहमतुल्लाह अलैह को अपने शेख से इतनी मोहब्बत थी कि जब उन्होंने तफसीर लिखी तो तफसीर का नाम अपने शेख के नाम पर रखा, तफसीर मज़हरी। और शेख को अपने मुरीद पर इतना नाज था, फरमाया करते थे कि अगर क़ियामत के दिन अल्लाह ताला मुझसे पूछ ले कि मिर्ज़ा मज़हर जाने जाना मेरे पास क्या लेके आए हो, तो उस वक़्त मैं काजी सनाउल्लाह पानीपति को आगे कर दूंगा कि अल्लाह मैं इनको लेके आया हूँ। और जब काजी सनाउल्लाह पानीपति आगे आएगा तो अल्लाह ताला का गुस्सा भी ठंडा हो जाएगा, इतना उनको काजी सनाउल्लाह पानीपति पर नाज था। और कई मरतबा ऐसा होता था कि जब मिर्ज़ा मज़हर जाने जाना रहमतुल्लाह अलैह अपनी मजलस में बैठे होते थे, अचानक फरमाते थे भाई रास्ता दे दो, रास्ता दे दो, काजी सनाउल्लाह पानीपति तशरीफ़ ला रहे हैं। थोड़ी देर बाद लोग देखते थे काजी साहब तशरीफ़ ला रहे होते थे। एक दिन ऐसा हुआ, दूसरे दिन ऐसा हुआ, तीसरे दिन ऐसा हुआ, आखिर एक दिन किसी ने पूछ लिया, हज़रत आपको कैसे अंदाज़ा हो जाता है कि काजी सनाउल्लाह पानीपति तशरीफ़ ला रहे हैं? हज़रत ने फरमाया कि जब मैं देखता हूँ कि फरिश्ते कतार दर कतार खड़े हो चुके हैं, मैं समझ जाता हूँ कि काजी सनाउल्लाह पानीपति के इस्तकबाल की तैयारियाँ हो रही हैं। जी हाँ, फरिश्ते उनके इस्तकबाल के लिए कतार दर कतार खड़े होते हैं, मखलूक के दिलों में अल्लाह ताला उनके लिए मोहब्बत डाल देता है। दुनिया वाले बेशक प्रोपेगंडा करते रहें, दुनिया वाले बेशक राय आम्मा हमवार उनके ख़िलाफ़ राय आम्मा को हमवार करते रहें, दुनिया वाले बेशक सोशल मीडिया से काम लेते रहें, लेकिन अल्लाह जब लोगों के दिलों में किसी के लिए मोहब्बत डाल देता है फिर प्रोपेगंडों से वो मोहब्बत कभी कम नहीं होती। लहुमुल बुशरा, उनके लिए बशारतें हैं। पहली बशारत ये होती है कि मखलूक़ खुदा उनसे मोहब्बत करती है। फिल हयाती दुनिया, दुनिया की ज़िंदगी में ये बशारत होती है। मौत के वक़्त उनको बशारतें दी जाती हैं।
मौत के वक़्त उनको बशारत मिलती है, ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, उन पर फरिश्ते उतरते हैं, अल्ला तखाफू वला तहज़नू वअबशिरू बिल जन्नतिल्लती कुंतुम तुअदून। मौत के वक़्त उनको बशारत दी जाती है, फरिश्ते जौक दर जौक, जमात दर जमात उतरते हैं, उनको खुशखबरियां दे रहे होते हैं, अल्ला तखाफू वला तहज़नू वअबशिरू बिल जन्नतिल्लती कुंतुम तुअदून। खौफ भी नहीं करना, गम भी नहीं करना, उस जन्नत की बशारत सुन लो जिस जन्नत का तुम्हारे साथ वादा किया जाता था। मौत के वक़्त फरिश्ते उतरते हैं। हज़रत अल्लामा अनवर शाह कश्मीर रहमतुल्लाह अलैह की अहलिया का बयान है कि जिस रात हज़रत कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह का इंतकाल होना था, तो रात का वक़्त था, उनकी तबीयत नासाज थी, मैं उनकी खिदमत कर रही थी। सर्दियों का मौसम था, कमरे में बैठे बैठे मैंने अचानक कमरे की खिड़की खोल दी। जब मैंने खिड़की खोली तो मैंने सहन में सफ़ेद पगड़ियां बांधे हुए, सफ़ेद कपड़ों में मलबूस इतने लोग देखे कि घर के सेहन में तो कदम रखने की जगह नहीं थी। मैं सोचने लगी कि या अल्लाह, ये लोग कौन हैं और कहाँ से आए हैं। फिर मुझे ख्याल आया कि शायद मदरसे के तलबा और असातिज़ा हज़रत की आयादत के लिए आए हैं। फिर मैंने कहा, आधी रात का वक़्त है, इस वक्त कौन आयादत के लिए आता है। अभी मैं ये बात सोच ही रही थी, हज़रत ने फरमाया कि पानी पिला दो। मैं फौरन उठ गई, मैंने पानी उठाया, हज़रत को सहारा दे के पानी पेश किया, आपने पानी पी लिया, फिर सरहाने पर सर रखा, क़िबला की तरफ रुख फेरा और फिर ला इलाहा इल्लल्लाह फरमाया और रूह परवास कर गई। तब मुझे पता चला कि ये तो फरिश्ते थे जो हज़रत कश्मीरी की रूह के इस्तकबाल के लिए आए हुए थे, रूह को प्रोटोकॉल देने के लिए आए हुए थे। ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, ये दुनिया में इनको बशारतें दी जाती हैं, मौत के वक़्त उनको बशारतें दी जाती हैं, कब्र में उनको बशारतें दी जाती हैं और फिर आखिरत में उनको बेमिसाल बशारतें दी जाती हैं। ये बशारत है, लहुमुल बुशरा फिल हयाति दुनिया व फिल आखिरा ला तब्दीला लिकलिमातिल्लाह। ये अल्लाह की बात है और इस बात में किसी किस्म का तग़य्युर तबद्दुल नहीं हो सकता। ज़ालिका हुवल फौज़ुल अज़ीम, ये बहुत बड़ी कामयाबी है। अल्लाह ताला का अपने औलिया के साथ अगला इनामी मामला ये है कि अल्लाह अपने औलिया को गुनाहों से बचाता है। जिस तरह अंबिया मासूम होते हैं, औलिया महफूज होते हैं। मासूम तो नहीं होते लेकिन अल्लाह उनको गुनाहों से बचाता है। अल्लाह ख़ास ख्याल रखता है कि मेरा बंदा किसी गलती का इरतिकाब न कर ले। आपने बारहा देखा होगा, बल्कि ख़ुद भी ऐसा किया होगा, जब हम अपने बच्चे के साथ जा रहे होते हैं, सड़क पार करना होता है तो हम बच्चे को आज़ाद नहीं छोड़ते, बच्चे को हाथ से पकड़ते हैं। ऐसा ना हो कि बच्चा भाग जाए, अगर भाग गया तो नुकसान हो जाएगा, हादसा हो जाएगा। बच्चे को हाथ से पकड़ के बड़ी हिफाजत के साथ सड़क पार कराते हैं। जिस तरह बाप अपने बच्चे की हिफाजत करने के लिए उसको हाथ से पकड़ लेता है, इसी तरीके से मैं इस्तियारे के तौर पे कहता हूँ, अल्लाह ताला उस बंदे को हाथ से पकड़ पकड़ के गुनाहों से बचाता है। अल्लाहु वलीयुल लदीन आमनू, अल्लाह ईमान वालों का वली है। युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमात इलन नूर, अल्लाह उनको अंधेरों से रोशनी की तरफ निकालता है। ज़ुलुमात अंधेरे, अंधेरों से रोशनी की तरफ निकालता है। एक अंधेरा नहीं, ज़ुल्मतुन नहीं, ज़ुलुमात, हर किस्म के अंधेरे। नफसानी ख्वाहिशात का अलग अंधेरा है, शैतान के तसल्लुत का अलग अंधेरा है, दुनिया के फितनों का अलग अंधेरा है, माहौल की खराबी का अलग अंधेरा है। इन तमाम तर अंधेरों में, तमाम तर ज़ुलुमात में से अल्लाह ताला उनको रोशनी की तरफ निकालता है। उनको कभी अंधेरे में छोड़ता नहीं है, कभी नफ्स व शैतान के हवाले नहीं करता, अल्लाह इनको बचाता है। हज़रत ख्वाजा मुजद्दिद अल्फिसानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, इस दुनिया में कितने ऐसे हजरात गुजरे हैं, इस दुनिया में कितने ऐसे हजरात गुजरे हैं कि 40-40 साल तक मुसलसल गुनाह लिखने वाले फरिश्ते को कुछ लिखने का मौका नहीं मिला।
40 سال مسلسل اس حال میں گزارے کہ گناہ لکھنے والے فرشتے کو کچھ لکھنے کا موقع نہیں ملا، اور حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمتہ اللہ علیہ نے جب دار العلوم دیوبند کی بنیاد رکھوانی تھی تو اعلان فرمایا، اعلان یہ فرمایا کہ آج میں دار العلوم دیوبند کی بنیاد ایک ایسی شخصیت سے رکھوا رہا ہوں جنہوں نے اپنی پوری زندگی گناہ کبیرہ کا ارتکاب تو درکنار، کبھی گناہ کبیرہ کا خیال ہی دل میں نہیں آیا ہے۔ یہ حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ کا اعلان تھا، اور پھر فرمایا بابا منی شاہ کہاں پہ ہیں، وہ آگے تشریف لائیں اور دار العلوم دیوبند کی بنیاد رکھیں۔ دار العلوم دیوبند کی بنیاد ایسی شخصیات نے رکھی ہے جنہوں نے پوری زندگی گناہ کبیرہ کا ارتکاب تو بہت دور کی بات ہے، گناہ کبیرہ کا خیال بھی کبھی دل میں نہیں آیا۔ اللہ تعالیٰ ان کو بچاتا ہے، بلکہ جو لوگ ان کے ساتھ تعلق جوڑتے ہیں تعلق والوں کو بھی اللہ تعالیٰ بچاتا ہے۔ امام رازی رحمت اللہ علیہ نے اسی آیت کی تفسیر میں، تفسیر کبیر میں لکھا ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے اولیاء کو تو بچاتا ہی ہے، جو ان کا دامن تھام لیتے ہیں ان کے ساتھ وابستہ ہو جاتے ہیں اللہ ان کو بھی بچا لیتا ہے، گناہوں سے اللہ بچاتا ہے۔ چنانچہ ایک بزرگ کے پاس ایک نوجوان آیا، کہنے لگا حضرت میں نے بیعت کرنی ہے۔ فرمایا بیعت کر لوں گا؟ اس نے کہا نہیں، میری ایک شرط ہے، شرط میری یہ ہے کہ میں بیعت کروں گا لیکن شراب پیتا ہوں، شراب چھوڑ نہیں سکتا، مجھے شراب سے منع نہیں کرنا ہوگا۔ حضرت نے فرمایا کہ میں آپ کو شراب سے منع نہیں کرتا، لیکن آپ بھی میرے ساتھ ایک وعدہ کریں کہ ایسی جگہ پیو گے جہاں کوئی دیکھنے والا نہیں ہوگا، کوئی دیکھنے والا نہیں ہوگا، اگر کوئی دیکھنے والا ہوگا تو نہیں پیو گے۔ اس نے وعدہ کر لیا کہ ٹھیک ہے، میں لوگوں کے سامنے نہیں پیوں گا، چپکے سے پیوں گا۔ فرمایا ٹھیک ہے، چپکے سے پیا کرو، لوگوں کے سامنے نہیں پینا ہوگا۔ چنانچہ وہ نوجوان چلا گیا۔ اب اس نے بیعت کی ہوئی تھی، جب شراب پینے کا ارادہ کر لیا تو کمرے میں، برآمدے میں یا صحن میں شراب کی بوتل لی اور سیدھا کمرے کے اندر چلا گیا۔ جب کمرے کے اندر گیا تو وہاں بوتل منہ کو لگانی تھی کہ اس نے دیکھا کہ کونے میں ان کے شیخ مرشد کھڑے ہیں اور ایسے اشارہ کر رہے ہیں۔ وہاں سے نکل گیا، دوسرے کمرے میں چلا گیا، وہاں پہ دیکھا جب شراب کی بوتل منہ کو لگائی، پھر دیکھا وہی شیخ کھڑے ہیں اور ایسے اشارہ کر رہے ہیں۔ پھر وہ چلا گیا بیت الخلاء میں، بیت الخلاء میں گیا، وہاں بھی پینے کی کوشش کی، وہاں پہ شیخ موجود تھے۔ جب اس نے بیت الخلاء میں بھی شیخ کو دیکھا تو بوتل کو زور سے دیوار پہ دے مارا کہ پھر یہ کہہ دیتے نا کہ پینا ہی نہیں ہے، وہ آپ مجھے کہہ رہے تھے لوگوں کے سامنے نہیں پینا تو یہ کہہ دیتے کہ پینا ہی نہیں ہے، اور چھوڑ دیا۔ حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ کیا چیز تھی، یہ شیخ نہیں تھے، شیخ حاضر ناظر نہیں ہوتے، شیخ ہر جگہ پہ نہیں پہنچتے۔ اصل بات یہ ہے کہ چونکہ ان کا تعلق شیخ کے ساتھ جڑ گیا تھا، اللہ نے اس کو گناہ سے بچانا تھا، اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتہ مقرر کر لیا جو شیخ کی صورت میں سامنے آ جاتا تھا، پھر اگلے کمرے میں سامنے آ گیا، چونکہ اللہ نے اس کو بچانا تھا اس کے لیے یہ طریقہ اختیار کر لیا۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو گناہوں سے بچاتا ہے۔ یخرجہم من الظلمات الى النور، سلیمان بن یسار رحمہ اللہ تعالی اپنے ساتھیوں کے ہمراہ حج کے سفر پہ روانہ تھے، ایک جگہ پہ پڑاؤ ڈالا، ساتھی کوئی جانور چرانے کے لیے چلا گیا، کوئی پانی لینے کے لیے چلا گیا، کوئی لکڑی کاٹنے کے لیے چلا گیا، حضرت خیمے میں اکیلے تھے۔ چنانچہ وہاں قریب سے ایک خاتون بکریاں چراتے چراتے گزر رہی تھی، جب اس نے دیکھا کہ خیمے کے اندر ایک بندہ ہے اور اکیلا ہے، وہ سیدھی خیمے کے اندر آئی اور غلط ارادے کا اظہار کر دیا۔ حضرت سمجھے کہ شاید روٹی مانگ رہی ہے، روٹی کا ٹکڑا پڑا تھا، کہنے لگے کہ یہ لے جاؤ۔ اس نے کہا مجھے روٹی نہیں چاہیے، میرا تو کوئی اور ارادہ ہے۔ تب حضرت سلیمان بن یسار نے رونا شروع کر دیا کہ اللہ، میرا ایمان اتنا کمزور ہو گیا کہ شیطان کو بھی امید لگ گئی کہ وہ مجھے غلطی، مجھے گناہ میں مبتلا کر دے گا، اس لیے اپنا ایجنٹ میرے پاس بھیجا ہے، شیطان کو میرے بارے میں یہ امید لگ گئی ہے۔ چنانچہ رونا شروع کر دیا، بہت روئے، اتنا روئے کہ وہ خاتون بھی رو پڑی، وہ رو پڑی، اس نے توبہ کر لیا اور وہ نکل گئی۔
वो तो चली गई, लेकिन उनको इस बात का सदमा बहुत था कि शैतान ने ये शरारत क्यों की है, लगता यह है कि मेरा ईमान कमज़ोर बहुत है। चुनांचे इसी तरह महमूम हालत में रोते रोते रात को सो गए। सोते सोते हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की ज़ियारत हुई ख्वाब में। उन्होंने फौरन हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा कि अल्लाह के नबी, आप कितने मज़बूत ईमान वाले हैं कि ज़ुलैखा जैसी खातून ने आपको गुनाह की तरफ बुलाया और आप अपना ईमान बचा के ले जाने में कामयाब हो गए। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं तो पैगंबर हूँ, मेरे साथ तो ताईद खुदावंदी शामिल थी, हैरानगी तो आपके बारे में है कि आपने वो काम कर लिया, पैगंबर न होने के बावजूद आपने वो काम कर लिया जो वक्त के पैगंबर किया करते हैं। अल्लाह ताला अपने औलिया को बचाता है, युखरिजुहुम मिनज़ुलुमाति इलन्नूर, उनको अंधेरों से रोशनी की तरफ निकालता है। और अल्लाह का अपने औलिया के साथ एक और ख़ुसूसी मामला जो अल्लाह का इनाम होता है वो ये कि जब भी कोई बंदा अल्लाह के वली के साथ दुश्मनी करता है, अल्लाह ताला उसके खिलाफ ऐलान जंग कर देता है। हदीस कुदसी है, बुखारी शरीफ की रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन आदा ली वलीयन फ़कत आज़न्तुहु बिलहर्ब, जो मेरे एक वली के साथ दुश्मनी करता है तो मेरी जानिब से उसके खिलाफ ऐलान जंग है, और जिसके खिलाफ अल्लाह ऐलान जंग कर देता है उसको दुनिया वालों के लिए तमाशा बना देता है। लिहाजा अल्लाह के औलिया, अल्लाह के नेक लोगों के साथ कभी दुश्मनी नहीं करनी, कभी उनके बारे में दिल में कीना और बुग़्ज़ नहीं रखना होता, अल्लाह वालों के लिए दिल में एहतराम मोहब्बत के जज्बात रखा करें, वरना अल्लाह इंतकाम लेता है। और ऐसा ना हो कि फिर अल्लाह हमसे ऐसा इंतकाम ले ले कि दुनिया भी तबाह हो जाए और आखिरत भी बर्बाद हो जाए। हज़रत मौलाना मोहम्मद कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह एक जगह पे बयान के लिए तशरीफ ले जाते थे महीने में एक बार। उस बस्ती में सुन्नी लोग थोड़े थे, चंद घर थे और बाकी पूरी बस्ती दूसरे लोगों की थी। अच्छा, शुरू शुरू में हज़रत तशरीफ़ लाते थे तो उन लोगों को कोई ख़तरा नहीं था कि ये मौलवी आ रहा है, ये हमारे लिए मसले खड़े कर देगा, हमारे बंदे बदल देगा, उनको इस चीज़ से कोई ख़तरा नहीं था। हज़रत नानूतवी रहमतुल्लाह अलैह वैसे भी ज़ाहिरन बहुत सीधे सादे नज़र आते थे, लेकिन जब उन्होंने आना शुरू कर दिया तो आहिस्ता आहिस्ता अपने लोग तो थे ही अपने, उनके लोग भी बयानात में आते थे और वो भी कायल मायल हो जाते थे, उनकी इज्तिमाईयत कमज़ोर होती जा रही थी, इधर से लोग बढ़ते जा रहे थे। तो एक दिन तो उन्होंने अज़म कर लिया कि इस दफ़ा हज़रत तशरीफ़ और मौली साहब तशरीफ़ लाते हैं, उनका हमने बयान नहीं होने देना, हमने कोई ऐसा सिलसिला खड़ा करना है कि वो बयान ही न कर सके। चुनांचे चार बंदों को उन्होंने मुकर्रर कर दिया और चार बंदों को मुख्तलिफ सवालात बताए कि ये सवालात पूछने हैं। जब वो बयान के लिए खड़े हो जाएं या बैठ जाएं बयान के लिए, तो एक सवाल ये करना है, दूसरा ये करना है, आठ दस सवालात एक बंदे को बता दिए, अगले को फिर आठ दस सवालात बता दिए, यूं चार बंदों को ज़्यादा सारे सवालात बता दिए कि बयान के दौरान ये सवालात पूछने हैं ताकि बयान ही ना कर सके और सवालात में ही उलझा रहे। हज़रत नानूतवी रहमतुल्लाह अलैह जब बैठ गए कुर्सी पे या मिंबर पे, तो बैठते ही फरमाया कि मियाँ, आज मेरा बयान करने का इरादा नहीं है, आज मेरा बयान करने का इरादा नहीं है। कभी कभार लोगों के जहनों में कुछ सवालात पैदा हो जाते हैं, मेरा दिल चाहता है कि आज मैं उन सवालात के जवाब दे दूँ। और फिर जो जो सवालात उन लोगों ने आपस में तैयार कर रखे थे, हज़रत नानूतवी रहमतुल्लाह अलैह ने उसी तरतीब के साथ एक एक सवाल के जवाब दे दिए, यहाँ तक कि जो सवाल पूछने के लिए आए थे वो भी कायल हो गए, अपने मसलक से तो बताए हो गए। अगली मरतबा उन्होंने एक और शरारत का सोचा, इरादा ये कर लिया कि हमने किसी तरीके से उनकी तौहीन करनी है, और मंसूबा ये बनाया कि हम एक ज़िंदा आदमी को चारपाई पर लिटाते हैं, उसके ऊपर सफ़ेद चादर बिछाते हैं
और मुर्दा की शिकल में पेश करेंगे और इससे कहेंगे कि जनाजा पढ़ा दो। जब ये जनाजा पढ़ाएंगे हम कहेंगे देखिए जिंदे का जनाजा पढ़ा दिए, ये कैसे वली है, अल्लाह के औलिया ऐसे होते हैं। चुनांचे अपने भी उससे बदगुमान हो जाएंगे। हज़रत नानूतवी रहमतुल्लाह अलैह बयान के लिए आए, बयान के बाद उनके चंद लोग मिले और कहने लगे कि आप तशरीफ़ लाए हुए हैं, हमारा जनाजा बन गया है, हमारा अपना मौलवी यहाँ पे है नहीं, तो लिहाजा आप हमारी मैयत का जनाजा पढ़ा दें। हज़रत ने फरमाया कि मेरे से जनाजा न पढ़वाओ। उन्होंने कहा नहीं हज़रत, आप जनाजा पढ़ाएँ, कोई और है नहीं तो आप ही पढ़ाएँ। इतनी मिन्नत समाजत की। चुनांचे हजरत वहाँ पहुँच गए, जनाजा रखा गया था, हजरत जनाजे के पास खड़े हो गए और जब पहली तकबीर कही, अब लोगों का ख्याल ये था कि अब वो मुर्दा उठेगा, लेकिन वो नहीं उठा। दूसरी तकबीर आपने फरमाई, मुर्दा नहीं उठा। तीसरी तकबीर फरमाई, वो नहीं उठा। जब जनाजा ख़त्म हो गया तो एक आदमी करीब आया, उसको हिलाया कि उठता क्यों नहीं है, जनाजा तो सारा मुकम्मल हो गया। हजरत ने फरमाया कि जिसका जनाजा नानूतवी पढ़ाता है वो क़ियामत से पहले नहीं उठ सकता। वाकई वो बंदा मर चुका था। मन आदा ली वलियन फ़कद आज़न्तुहु बिलहर्ब, जो मेरे एक वली के साथ दुश्मनी करता है मेरी जानिब से उसके ख़िलाफ़ ऐलान जंग। अल्लाह के औलिया के साथ दुश्मनी न करें, उनके साथ दिलों में कीना और बुग़्ज़ न रखें। अब अल्लाह के औलिया कौन होते हैं? आप कहेंगे मशायख सूफिया होते हैं। जी हाँ, मशायख सूफिया भी अल्लाह के औलिया होते हैं। दीन की दावत का काम करने वाले भी अल्लाह के वली होते हैं। जो हजरात कुफार और अग्यार के ख़िलाफ़ बरसर पैकार रहते हैं और अपनी जानों के नजराने पेश करके अपने बच्चों को यतीम करवा रहे होते हैं, वो भी तो अल्लाह के वली होते हैं। और जो लोग दूसरों के प्रोपेगंडे बर्दाश्त कर करके इकामत दीन की कोशिशें कर रहे होते हैं, कलिमतुल्लाह के एला के लिए वक़्त के हुक्मरानों की आंखों में आंखें डाल के नफाज शरीयत की बात कर रहे होते हैं, ये भी तो अल्लाह के अवलिया होते हैं। हमें हक नहीं पहुँचता कि हम इनमें से किसी भी तबके के लोगों के बारे में दिल में किसी किस्म का कीना और बुग़्ज़ रखें, वरना हमारा अपना नुकसान हो जाएगा। हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि अगर उलमा और तलबा अल्लाह के वली न हो, अगर उलमा और तलबा अल्लाह के वली न हो तो दुनिया में कोई वली हो ही नहीं सकता। यानी यही तो अल्लाह के वली हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में फिर अवलिया की पहचान बताई है कि वली कौन होता है। अला इन अवलिया अल्लाह ला खौफ़ अलैहिम वला हुम यहज़नून, अल्लाह के अवलिया पर न कोई खौफ होता है न कोई गम होता है। वली कौन होता है? अल्लाह ने फरमाया दो काम करने होते हैं, ज़्यादा पापड़ बेलना नहीं है, ज़्यादा मशक्क़तें नहीं उठानी, सिर्फ दो काम करने हैं। अल्लज़ीना आमनु व कानू यत्तकून, ईमान लाएं, तक्वा इख्तियार करें, अल्लाह के वली बन जाएंगे। ईमान लाएं, तक्वा इख्तियार करें, गुनाहों से पाक साफ ज़िंदगी गुजारें। अगर कोई बंदा विलायत का दावा करता है तो उसको पहचानने के लिए शरीयत के तराजू पे तोले, शरीयत और सुन्नत के मेयार पर अगर पूरा उतरे, वो बेशक हवा में न भी उड़े, वो पानी पर चलने वाली करामत न भी दिखाए, वो बड़े आला पाए के ख्वाब लोगों को न भी सुनाए, फिर भी वो अल्लाह का वली है। अगर शरीयत और सुन्नत के तराजू पे पूरा है, और अगर शरीयत और सुन्नत के तराजू पे पूरा नहीं है तो कशफ व करामात दिखाता रहे, बुलंद बांग दावे करता रहे, ख्वाब सुना सुना के लोगों को अपना गर्वीदा बनाता रहे, विलायत से दूर का ताल्लुक भी उसका नहीं है। चुनांचे आजकल हमारे यहाँ विलायत का मियार ही बदल गया है। वली कौन होता है? एक तो वली वो होता है जिसका बाप दादा बड़े वली गुजरे हों। अगर बाप दादा बड़े वली गुजरे हैं तो औलाद भी वली होगी, बेशक औलाद नमाज पढ़े या न पढ़े, शराब पिए और बदकारियाँ करे और जो कुछ खराबियां हैं सारी उसके अंदर मौजूद, लेकिन दादा अगर वली था तो पोता भी वली होगा। मेरे भाइयों, अगर बाप डॉक्टर होता है तो बेटे का डॉक्टर होना ज़रूरी नहीं है जब तक कि वो बाकायदा तालीम हासिल न कर ले। अगर बाप दर्जी है तो बेटे का दर्जी होना ज़रूरी नहीं है जब तक कि बाकायदा वो फन सीख न ले। तो ये कैसे हो सकता है कि बाप वली है तो बेटा ज़रूर वली होगा? ये हमारी गलतफहमी है। हमारे यहाँ विलायत का एक मियार ये है कि ये मौरूसी चीज़ है,
ये सिलसिला नसब दर नसब चलता रहता है कि दादा वली था तो बेटा वली तो पोता वली तो पड़पोता वली। गोया कि जिस तरह मीरास तकसीम होती है, मीरास जारी होती, इस तरह विलायत भी विरासत में मिलती है। ये गलत नुक्ते नज़र है, विलायत विरासत में नहीं मिलती। हमारे यहाँ विलायत का दूसरा जो गलत मेयार है वो ये है कि विलायत को ख्वाबों के साथ वाबस्ता किया जाता है। चुनांचे कितने सारे लोग ऐसे हैं कि जो विलायत के बड़े दावे करते हैं, उनके पास जागने वाला कोई अमल नहीं होता। उन्होंने सारा सिलसिला ख्वाबों के ऊपर खड़ा किया होता है। सुबह उठते हैं कोई नया ख्वाब सुना रहे होते हैं और लोग भी कहते हैं कि वाह वाह हमारे वीर साहब, हमारे हजरत तो बड़े पहुँचे हुए हैं। रोज़ाना उसने कोई नया ख्वाब बनाया होता है, लोगों को सुना रहे होते हैं, लोग भी खुश हो रहे होते हैं, पीर भी खुश हो रहा होता है। लोग तो इसलिए खुश हो रहे होते हैं कि हमारा पीर बड़ा पहुंचा हुआ है, और पीर इसलिए खुश हो रहा होता है कि मेरी मुरीदीन बड़े बेवकूफ़ हैं, उनको पता भी नहीं चलता कि मैं क्या करता हूं। कभी कहते हैं 40 साल तक मैं पढ़ता रहा, कभी कहते हैं आलम मनाम में पढ़ता रहा, कभी कहते हैं आलिम रुया में पढ़ता रहा। ये ख्वाबों की बातें नहीं है मेरे भाइयों, जागने की बात करें। शेख की जागने की हरकत सकनात का जायजा लें, अगर उनके हरकत सकनात की बुनियाद पर उनके बारे में फैसला कर सकते हैं कि वो अल्लाह का वली है या नहीं है। ये हमारे यहाँ दूसरा गलत मेयार है। तीसरा गलत मेयार ये है कि हमने पीरी मुरीदी को या विलायत को कशफ व करामात के साथ वाबस्ता कर रखा है कि जो बंदा कशफ व करामात दिखाता है हम कहते हैं बड़ा वली है। हज़रत जुनैद बगदादी रहिमहुल्लाह ने फरमाया, इज़ा रअयतुम अहदन यमशी अलल माए औ यक़ीरु फिल हवाए वहुव युखालिफु सुन्नतम मिन सुनन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ज़रिबूहु बिन्नअलैन फ़इन्नहु दज्जालुन कज़्ज़ाबुन ला वलीयुन। अगर तुम किसी बंदे को देख लो जो हवा में उड़ रहा है या पानी पे चल रहा है, और वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों में से एक सुन्नत का मुखालिफ है, उसको जूते मारो। वो दज्जाल कज़्ज़ाब तो हो सकता है, वो अल्लाह का वली नहीं हो सकते। एक सुन्नत का मुखालिफ है, हवा में उड़ रहा है, पानी के ऊपर चल रहा है, लेकिन एक सुन्नत का मुखालिफ है। फरमाया दज्जाल कज़्ज़ाब हो सकता है, ये वली नहीं हो सकता। विलायत सुन्नत की इत्तिबा का नाम है, विलायत कशफ व करामात का नाम नहीं है। और विलायत का मेयार हमारे यहाँ एक और है, वो है अमलियात का मेयार कि जो बंदा जिन्नात को काबू कर ले, जो बंदा काले इलम का तोड़ करे। ये कहते हैं हमारे पीर हैं, गोया कि पीर पकड़ने के लिए अमलियात का जानना, अमलियात का काम करना ज़रूरी होता है। ये भी हमारे यहाँ उल्टा मामला है कि पीरों से अमलियात वाला काम करवाते हैं, अमलियात वालों को पीर मान लेते हैं। हालांकि पीरी मुरीदी का शोबा ही जुदा है, अमलियात का शोबा ही जुदा है। ये दोनों को खलत मलत नहीं करना चाहिए। हमारे यहाँ सिलसिला खलत मलत हो जाता है कि पीरों से कहते हैं कि तावीज़ दो। जब भी जाना होता है तावीज़ा एक लंबा सा सिलसिला होता है। कई मरतबा तो हम कहीं जाते हैं, वो जो बोतलें और चीनी और नमक दम करने के लिए रखा होता है, हम खुद भी हैरान होते हैं कि यार लोगों ने अभी तक हमें पहचाना ही नहीं, समझते हैं कि शायद ये अमलियात वाले हैं। तो पीरों से अमलियात का काम करवाते हैं, अमलियात वालों को पीर मान लेते हैं। हालांकि दोनों अलग अलग शोबे हैं, अमलियात वाले अलग हैं, पीर अलग हैं। ये हमारे यहाँ विलायत का चौथा मेयार है जो गलत है। विलायत का असल मेयार किया है, अल्लज़ीन आमनु व कानू यत्तकून, ईमान तकवा शरीयत और सुन्नत की इत्तेबा, ये है असल मेयार। हमें चाहिए कि हम इस मेयार पे बंदे को परखें, अगर पूरा उतरे तो उसको अल्लाह का वली समझें, फिर उसका दामन थाम लें। जब दामन थामेंगे तो फिर हम भी आसानी से अल्लाह के वली बन जाएंगे, कोई दुश्वार नहीं है। या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह, ईमान वालों तुम तक़वा इख्तियार कर लो, वकूनू मअस्सादिकीन, तुम सादिकीन के साथ हो जाओ, तुम तक़वा इख्तियार कर लो। अल्लाह हम कैसे मुत्तकी बन सकते हैं, इतना माहौल ख़राब हो चुका है, नफ्स हम पर मुसल्लत हो चुका है, शैतान हम पर गालिब आ चुका है, हम नेक कैसे बन सकते हैं। फरमाया वकूनु मअस्सादिकीन, सादिकीन के साथ हो जाओ तुम नेक बन जाओगे। तवज्जो करें, सालिकीन ख़ास तौर पे तवज्जो करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये नहीं फरमाया कि सादिकीन की सोहबत में बैठो, ये भी नहीं फरमाया कि सादिकीन की बैत कर लो, ये भी नहीं फरमाया कि सादिकीन का दामन थाम लो। फरमाया सादिकीन के साथ हो जाओ,
कूनु मअस्सादिकीन, सादिकीन के साथ हो जाओ। साथ हो जाने का क्या माना है? एक माना तो ये है कि आप मेरे साथ बैठे हुए हैं, आप मौलाना साहब के साथ बैठे हुए हैं, ये है नेक लोगों के साथ बैठना। आप इन हजरत उलमा के साथ बैठे हुए हैं, ये है लोगों के साथ हो जाना। लेकिन ये हर वक्त तो नहीं हो सकता, आपने घर भी जाना है, आपने अपने काम कारोबार भी जाना पे भी जाना है। तो कूनु मअस्सादिकीन का क्या माना हो गया? माना ये है कि जब तक आप उनकी सोहबत में हैं तो फिर तो आपको हिस्सी तौर पे मईयत हासिल है, लेकिन जब आप उनसे दूर हो जाएं तो जिस्मानी तौर पे दूर भी हों लेकिन कल्बी तौर पे उनके साथ जुड़े हुए हों, कल्बी तौर पे उनके साथ जुड़े हुए हों। जदीद साइंस ने इन मामलात को बहुत आसान कर दिया, इन बातों का समझना बहुत आसान हो गया। चुनांचे हमारे पास मोबाइल होता है, मोबाइल साइलेंट पे होता है लेकिन ऑन होता है। अब जब ऑन है तो जब भी सेटेलाइट से मकामी टावर पे सिग्नल आएंगे और मकामी टावर से हमारे मोबाइल पे सिग्नल आते रहते हैं तो हमारा मोबाइल मुसलसल उस टावर के साथ कनेक्ट होता है, मुसलसल जुड़ा हुआ होता है। आप उसको 10 मीटर के फासले पे रखें या 1 किलोमीटर के फासले पे रखें, ये जुड़ा हुआ होता है, मुसलसल सिग्नल आ रहे होते हैं। जब तक हम मोबाइल को ऑफ नहीं करेंगे ये साथ जुड़ा हुआ है। ऐसे ही मुरीद को चाहिए कि अपने शेख के साथ ऐसा ताल्लुक जोड़े कि हर वक्त उसका दिल शेख के दिल के साथ जुड़ा हुआ हो, ऑन हो हर वक्त उसका दिल, ताकि वो टावर के साथ उसका रब्ता मजबूत हो, वहाँ से सिग्नल आते रहेंगे, पैगाम आते रहेंगे। फिर जब ये दिल जुड़ा हुआ होगा तो उस दिल के असरात इस दिल के ऊपर पड़ेंगे, फिर बंदे के लिए नेक बनना कोई मुश्किल नहीं होता। तो लिहाजा हम चाहते हैं कि हम अल्लाह के वली बन जाएं। वली बनने के लिए ज़्यादा लंबे चौड़े चक्कर नहीं चलाने पड़ते। अल्लज़ीन आमनू व कानू यत्तकून, ये दो काम कर लें, वली बन जाएंगे, फिर औलिया के साथ अल्लाह ताला का जो भी इनाम और इकराम वाला मामला है अल्लाह ताला वही इनाम और इकराम वाला मामला हमारे साथ भी फरमाएंगे। अल्लाह ताला हम सबको समझने और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल الحمد لله رب العالمين।